नमस्ते। क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट ऑफ नर्सिंग का दिल का रिश्ता पार्ट 2 में फिर से आपका स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे कार्डियक साइकिल और मैं अभिषेक। आज हम कोशिश करेंगे कि ये जो आपका कार्डियक साइकिल को लेके जितना कंफ्यूजन है, जितना आपका ये टाइमिंग को लेके इशू है, सब आज दूर हो जाएगा आज मेरे क्लास के बाद। अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से देखिएगा, आपका ये जो कंफ्यूजन है एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। इसलिए हम लोग अपना चैनल का नाम क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट ऑफ नर्सिंग रखे हैं और हम लोग का लक्ष्य यही है कि आपका जो कॉन्सेप्ट है नर्सिंग का सब्जेक्ट को लेके या कुछ को लेके, उसका जो उसमें कोई किसी भी तरीके का कंफ्यूजन ना रहे और आपका जो कॉन्सेप्ट है एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो आज का हम लोग का टॉपिक रहेगा कार्डियक साइकिल। तो कार्डियक साइकिल क्या है? हम लोग का हार्ट में जो बीट होता है, हार्ट बीट जो रहता है, तो एक बीट में, एक हार्ट बीट में हार्ट के अंदर क्या क्या फंक्शनिंग होता है, क्या क्या चेंजेस होता है, उसी को कार्डियक साइकिल बोलते हैं। तो उसको अगर कॉपी में यहाँ पे लिखा जाए, कार्डियक साइकिल क्या है, इसका डेफिनेशन अगर लिखा जाए तो कार्डियक साइकिल इज ए सीक्वेंस ऑफ इवेंट occurs in the heart during one complete heartbeat। तो वन कंप्लीट हार्ट बीट में आपका हार्ट के अंदर क्या क्या इवेंट होता है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, कार्डियक साइकिल। तो अभी इसका टाइमिंग कितना रहेगा, एक हार्ट बीट कंप्लीट होने में कितना टाइम लगता है। जैसे कि हम लोग को नॉर्मली पता है, नॉर्मल अगर एक नॉर्मल एडल्ट का अगर बात करें, नॉर्मल एडल्ट में 75 हार्ट रेट पकड़ के चलते हैं, नॉर्मल है 75। तो ये जो आपका 75 हार्ट होता है, ये कितना में कंप्लीट होता है, एक मिनट में। एक मिनट मतलब 60 सेकेंड। तो अभी एक बीट होने में क्या लगेगा आपका, 60/75 सेकेंड, तो इट इज अराउंड 0.8 सेकेंड। तो आपका एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट होने में कितना टाइम लगेगा, 0.8 सेकेंड। ये अच्छे से समझ लीजिएगा, 0.8 सेकेंड में आपका ये जो पूरा एक, हम अभी जो समझाएंगे क्या क्या इवेंट्स होता है, फेजेस होता है कार्डियक साइकिल का, ये पूरा कंप्लीट होता है 0.8 सेकेंड में। चलिए अभी देख लेते हैं क्या क्या इवेंट्स यहाँ पे होता है। तो अभी नॉर्मली हम लोग का जो कार्डियक साइकिल है, कार्डियक साइकिल में आपका दो टाइप का इवेंट्स होता है। एक होता है आपका सिस्टोल और एक तो होता है डायस्टोल। ये कहाँ पे होता है, आपका एट्रियम और वेंट्रिकल में, ठीक है। तो सिस्टोल और डायस्टोल, तो इसको हम लोग फेजेस भी बोल सकते हैं। तो फेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल, फेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल, इसमें क्या रहेगा, जैसे सिस्टोल एंड डायस्टोल वाले, सिस्टोल मतलब इट कंसिस्ट, सिस्टोल एंड डायस्टोल, तो सिस्टोल मतलब हम समझते हैं कॉन्ट्रैक्शन एंड डायस्टोल मतलब हम क्या समझेंगे, रिलैक्सेशन। तो ये आपका दो टाइप का होगा, ठीक है। एक होता है आपका एट्रियल सिस्टोल, दो नंबर पे आएगा एट्रियल डायस्टोल, तीन नंबर पे आएगा वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड चार नंबर पे आएगा वेंट्रिकुलर डायस्टोल। सिस्टोल मतलब क्या बोले हम लोग, कॉन्ट्रैक्शन, एंड डायस्टोल मतलब रिलैक्सेशन, ठीक है। ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। सिस्टोल मतलब क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन, एंड डायस्टोल मतलब होगा रिलैक्सेशन। तो अभी हम लोग का फेजेस ऑफ कार्डियक साइकिल में क्या क्या आ रहा है, एट्रियल सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल। मतलब एक बार एट्रियल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर रिलैक्स करेगा, फिर वेंट्रिकुलर आपका कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर रिलैक्स करेगा। इसको सिस्टोल एंड डायस्टोल में बोलते हैं। तो यहाँ पे मेनली आपका कार्डियक साइकिल में फोर फेजेस रहता है, एक एट्रियल सिस्टोल, एक एट्रियल डायस्टोल एंड वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल। इसका फेजेस पहले हम लिखा लेते हैं, उसके बाद हम लोग ये डायग्राम में इसको आपको अच्छी तरीके से ब्रॉडली डिस्क्राइब करेंगे कि कैसे आपका सिस्टोल होता है, किस किस वे से आपका जाता है ब्लड, ठीक है। ये आपको पूरा एकदम कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाएगा ये देखने के बाद।
तो अभी जो ये एट्रियल सिस्टोल है, पहले हम लोग ये एट्रियल सिस्टोल कैसे काम करता है इसका फिजियोलॉजी जानने से पहले इसका हम लोग जो पहले बोले थे टाइमिंग को लेके कि 0.8 सेकेंड में आपका एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट होता है। तो ये 0.8 सेकेंड में आर्ट्रियल सिस्टोल में कितना टाइम लगता है, आर्ट्रियल डायस्टोल में कितना टाइम लगता है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल में कितना टाइम लगता है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में कितना टाइम लगता है, ये पहले हम जान लेते हैं। ठीक है, तो ये टाइमिंग जानने के लिए पहले हम लोग दो राउंड बना लेंगे। अच्छे से देखिएगा, ये एक छोटा राउंड बना लिए, ये आपका बड़ा राउंड बना लिए। ये इस तरीके से आप याद रखिएगा, हम जैसे पढ़ा रहे हैं, आप जिंदगी में कंफ्यूजन नहीं होइएगा ये कार्डियक साइकिल को लेके। ठीक है, तो इसको अभी आप 8 भाग में भाग कर दीजिए। तो इसको हम 8 पार्ट कर लिए, इसका अभी 0.8 सेकेंड है तो इसलिए हम लोग इसको 8 पार्ट किए हैं। तो इसको बोलते हैं 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7 एंड 0.8। 0.1 से लेकर 0.8 तक इसको हम लोग कर दिए हैं। अभी हम लोग ये बाहर का जो आपका ये है राउंड है, इसको हम लोग क्या किससे इंडिकेट करेंगे, वेंट्रिकल से। वेंट्रिकुलर के अंदर क्या क्या सिस्टोल एंड डायस्टोल होगा इसको इंडिकेट करेंगे, और अंदर का जो पार्ट होगा इसको हम लोग इंडिकेट करेंगे एट्रियल का सिस्टोल एंड डायस्टोल से। तो अभी यहाँ पे अच्छे से देखिएगा, ये जो 0.1 है और ये 0.2 है, ये हम लोग इसको हम लोग कलर कर देते हैं। ये जो हुआ ये क्या होगा आपका एट्रियल सिस्टोल। ठीक है, और बाकी जो आपका 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0.7, बाकी का जो आपका 0.7 सेकेंड है, ये क्या होगा आपका एट्रियल डायस्टोल में चला जाएगा। ठीक, ये डायस्टोल को हम लोग रेड से इंडिकेट करते हैं, ये आपका पूरा चला जाएगा एट्रियल डायस्टोल में। तो एट्रियल कॉन्ट्रैक्ट होने में आपको सिर्फ 0.1 सेकेंड ही टाइम लेता है, बाकी टाइम वो क्या करता है डायस्टोल फेज में ही रहता है। तो ये जो लाल कलर का इंडिकेट हो गया एट्रियल डायस्टोल। ठीक है, अभी वेंट्रिकल का बाहर का जो ये राउंड है इसको हम लोग वेंट्रिकल से इंडिकेट करेंगे। तो वेंट्रिकल से इंडिकेट करेंगे तो ये आपका कितना होगा, इसको जो बाहर का ये है इसको हम लोग तीनों जो पार्ट है ये 3 पार्ट को हम लोग ब्लैक कलर से इंडिकेट करते हैं। ये होगा आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और वेंट्रिकुलर डायस्टोल को हम फिर से ब्लू कलर से इंडिकेट करते हैं। कितना बचा, 1, 2, 3, 4 एंड 5। तो ये जो 0.5 सेकेंड है ये क्या होगा वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ठीक है, तो आपका एट्रियल में कितना टाइम लगा 0.1 सेकेंड, एट्रियल डायस्टोल में 0.7 सेकेंड, वेंट्रिकुलर सिस्टोल में 0.3 सेकेंड, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में 0.5 सेकेंड। ठीक है, कंसेप्ट क्लियर हुआ कि 0.8 सेकेंड जो है ये कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ आपका एट ए टाइम। एट सिस्टोल और डायस्टोल एक साथ चलता है, ऐसा नहीं कि मान के चलिए ये अगर आपको कैलकुलेट किया 0.16 आएगा, 16 आएगा। ठीक है, तो ये 16 नहीं होगा क्योंकि एट ए टाइम, एट द टाइम ही आपका सिस्टोल और डायस्टोल चलता रहता है। तो एट्रियल का 0.8 सेकंड में एट्रियल का सिस्टोल 0.1 प्लस 0.7 कीजिए डायस्टोल, तो 0.8 आ गया। वेंट्रिकुलर का सिस्टोल 0.3 प्लस आपका वेंट्रिकुलर का डायस्टोल 0.5 तो 0.8 आ गया। ठीक है, तो एट ए टाइम एट्रियल और वेंट्रिकल में आपका सिस्टोल और डायस्टोल चलता रहता है। ठीक है, तो इसलिए आपका 0.8 सेकंड के अंदर ही आपका जो टोटल जो इवेंट है वो कंप्लीट हो जाता है। तो इसको आप एक बार अच्छे से देख लीजिए, ये आपका कंफ्यूजन दूर कर देगा।
ऐसे आप ये लेके पढ़िएगा तो ये टाइमिंग को लेके आपको काफी कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो ये टाइमिंग का हो गया, फेजेस भी आपको पता चल गया। तो अभी जो ये फेजेस है आपको अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं कि उसके अंदर क्या क्या एक्चुअल में होता है, ठीक है। तो अभी हम लोग का जो फर्स्ट फेज है, हम लोग का फर्स्ट फेज क्या है, कमेंट करके बताइए तो हम देखेंगे। हम लोग का फर्स्ट फेज है आपका क्या है, एट्रियल सिस्टोल। एट्रियल सिस्टोल जो है हम लोग का फर्स्ट फेज है। तो एट्रियल सिस्टोल में क्या क्या होगा, ये आपका एट्रियम है, ठीक है। ये क्या है आपका एट्रियम है। ये एट्रियम में अभी क्या होगा, ये एट्रियम सिर्फ राइट एट्रियम का बात नहीं बोल रहे, ये दोनों एट्रियम राइट एट्रियम एंड लेफ्ट एट्रियम दोनों एट्रियम में सेम एक ही टाइम पे आपका ये इवेंट होगा, ठीक है। तो एट्रियल सिस्टोल में क्या होता है, ये जो सिस्टोल मतलब क्या बोले थे, कॉन्ट्रैक्शन। तो इसमें क्या होगा आपका कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, एट्रियम में कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। तो ये अगर कॉन्ट्रैक्शन होगा तो क्या होगा, इसके अंदर तो ब्लड है, तो ब्लड एट्रियल का ब्लड पुश क्या होगा, ब्लड पुशेस फ्रॉम एट्रियम टू वेंट्रिकल। ये जो यहाँ का, ये अगर एट्रियम आपका कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो इसके अंदर जो ब्लड है वो क्या होगा आपका वेंट्रिकल में एंटर करेगा। तो किसके थ्रू से करेगा, यहाँ इसका यहाँ पे आपका एवी वाल्व प्रेजेंट है, ठीक है। तो एवी वाल्व तो पहले बंद था, तो अभी यहाँ पे अगर कंट्रैक्शन होगा इसमें एक प्रेशर क्रिएट होगा, तो उसमें क्या होगा, एवी वाल्व जो है, एवी वाल्व मतलब यहाँ पे बाइकस्पीड एंड ट्राइकस्पीड वाल्व, ठीक है। बाइकस्पीड को मिट्रल वाल्व भी हम लोग बोलते हैं। तो मिट्रल वाल्व और ट्राइकस्पीड वाल्व जो है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो आपका है एवी वाल्व जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। एवी वाल्व ओपन हो जाएगा और ब्लड जो है वो क्या होगा, वेंट्रिकल में एंटर कर जाएगा। ये हो गया आपका एट्रियल सिस्टोल। तो एट्रियल सिस्टोल में क्या होगा, एट्रियल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एवी वाल्व ओपन हो जाएगा और ब्लड जो है एट्रियम से वेंट्रिकल में एंटर करेगा। यही इवेंट होगा आपका एट्रियल सिस्टोल में। अब देख लेते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अब क्या देखेंगे, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल में यहाँ पे दो इवेंट होता है, एक होता है आइसोवॉल्यूमेट्रिक, एक होगा आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। तो आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन जो है ये क्या चीज है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में क्या होगा, मान के चलिए अच्छे से समझिएगा। यहाँ पे तो आपका एट्रियल सिस्टोल हो गया, एट्रियल सिस्टोल होने के बाद आपका जो ब्लड वेंट्रिकल में एंटर कर गया, तो वेंट्रिकल में ब्लड एंटर करने के बाद क्या होगा, वेंट्रिकल में तो आपका ब्लड का वॉल्यूम जो है वो बढ़ गया है। तो ब्लड का वॉल्यूम बढ़ जाने से क्या होगा, वहां पे वेंट्रिकल का प्रेशर कंपेयर टू आर्ट्रियम वो थोड़ा इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है। तो उसके वजह से क्या होता है, ये जो आपका एवी वल्व है वो क्लोज हो जाता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि वल्व जो है बैक फ्लो प्रिवेंट करता है। तो अभी यहाँ पे यहाँ का ब्लड तो एट्रियम में वो नहीं घुसाएगा, इसके लिए जो एवी वल्व है, दोनों आपका बाइकस्पीड और ट्राइकस्पीड दोनों वल्व आपका हो बंद हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्या होगा, आपका एवी वल्व जो है क्लोज हो जाएगा। किसके वजह से क्लोज हो जाएगा, ड्यू टू द इंक्रीज प्रेशर ऑफ वेंट्रिकल, ठीक है। एवी वल्व क्लोज हो गया। और अभी जो ये एवी वल्व क्लोज हुआ, यहाँ पे अच्छे से समझिएगा, ये जो एवी वल्व क्लोज हुआ इसी में आपका एक साउंड आता है, इसी में फर्स्ट साउंड जो हार्ट का फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस होता है वो क्या है, लब साउंड। लब, हम लोग जानते हैं हार्ट का दो साउंड होता है, लब और डब। तो फर्स्ट जो लब साउंड है, ये जो एवी वल्व अभी क्लोज हुआ इसी के वजह से आपका ये लब साउंड प्रोड्यूस हुआ, ठीक है। तो S1 साउंड 1 प्रोड्यूस किसमें हुआ, लब। ये जो एवी वल्व क्लोज हुआ उसके वजह से आपका ये
लव साउंड प्रोड्यूस हुआ साउंड 1, ठीक है। इस पोजीशन में क्या रहेगा, आपका ये एवी वल्व भी क्लोज हो जाएगा, और पहले से सेमीलुनर वल्व तो क्लोज था ही। सेमीलुनर मतलब आपका पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी वल्व और आयोटिक वल्व, ये दोनों तो पहले से क्लोज था। अभी आपका एवी वल्व भी क्लोज हो गया, तो अभी जो ये वेंट्रिकल का पोजीशन है, ये एकदम क्या बंद चेंबर जैसा हो गया। इसके अंदर आपका क्या है, ब्लड भी आपका पूरा फिलिंग है, और इसमें प्रेशर धीरे धीरे बढ़ रहा है। अभी आपका जो नेक्स्ट फेज है उसमें आ जाएगा। नेक्स्ट फेज क्या रहेगा, इसी के अंदर वेंट्रिकुलर डायस्टोल में इजेक्शन फेज, ठीक है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल में आ जाएगा आपका इजेक्शन फेज। वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज, वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज। तो वेंट्रिकुलर इजेक्शन, अभी तो ये बंद था, अभी ये क्या होगा, वेंट्रिकल में प्रेशर बढ़ गया, यहाँ पे ब्लड फिलिंग हो रहा है पूरा प्रेशर, ये जो आपका सेमील्यूनर वल्व है ये क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो फर्स्ट इवेंट क्या होगा, ओपन सेमील्यूनर वल्व, ओपन सेमील्यूनर वल्व, सेमील्यूनर ओपन वल्व ओपन हो गया। फिर क्या होगा, आपका जो ब्लड है वो इजेक्ट कर जाएगा कहां पे, आपका पल्मोनरी आर्टरी एंड आपका आयोटा में। तो ब्लड एंटर इन पल्मोनरी आर्टरी एंड आयोटा, पल्मोनरी आर्टरी एंड आयोटा में आपका जो ब्लड है एंटर हो गया। तो ये जो ब्लड एंटर हो गया एक टाइम पे, आपका वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी आयोटा में जितना क्वांटिटी में ब्लड आपका जाता है उसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, ठीक है, स्ट्रोक वॉल्यूम। तो इसका नॉर्मल रेंज कितना है, 70 ml, ठीक है। तो एक बार में वेंट्रिकल से आपका जितना ब्लड पंप होता है, लेफ्ट एंड राइट वेंट्रिकल मिलकर पल्मोनरी आर्टरी और आयोटा में जितना ब्लड जाता है उसको हम लोग स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। तो इससे हम लोग का कार्डियक आउटपुट भी इजीली हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट कर पाएंगे, क्योंकि 70 ml जो है ये आपका कार्डियक साइकिल का एक बीट में 70 ml ब्लड आपका पंप हो रहा है। तो कार्डियक आउटपुट मतलब हम लोग क्या जानते हैं, एक मिनट में हम लोग का हार्ट कितना पंप करता है। तो एक मिनट में अगर बोला जाए कार्डियक आउटपुट, अगर हम लोग निकालें कार्डियक आउटपुट एज भी स्ट्रोक वॉल्यूम इंटू हार्ट रेट, तो 70 इंटू 75 अगर किया जाए तो अराउंड आपका 5000 ml जैसा ये आ रहा है, ठीक है। आपका 5000 ml जैसा 70 इंटू 75 करने से 5000, तो कार्डियक आउटपुट आपका 5000 ml के जैसा आएगा। तो यहाँ पे आपका क्या क्या हुआ, आपका जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल है यहाँ पे दो टाइप का, एक आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ, उसमें आपका जो है एवी वल्व क्लोज होता है, उसके अंदर ब्लड फ्लिंग होता है, बंद चेंबर जैसा हो जाता है और वेंट्रिकल में प्रेशर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। और एवी वल्व क्लोज होने से S1 जो साउंड है जिसको लब बोलते हैं वो प्रोड्यूस होता है। देन सेकंड जो फेज है आपका वेंट्रिकुलर इजेक्शन फेज, ये आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल के अंदर ही रहता है। इजेक्शन फेज में क्या, वेंट्रिकल में जब प्रेशर और भी इंक्रीज होने लगा तब जो सेमिनुलर वल्व है, जो पल्मोनरी वल्व और आयोटिक वल्व है वो ओपन हो जाता है। वो ओपन होने के बाद ब्लड जो है वेंट्रिकल से आपका पल्मोनरी आर्टरी और आयोटा के अंदर, जिसको असेंडिंग आयोटा बोलते हैं, उसके अंदर एंटर कर जाता है। तो वो जितना परिमाण ब्लड वहां पे जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं, जिसका अमाउंट नॉर्मल रेंज है 70 ml। तो इससे हम लोग कार्डियक आउटपुट भी आसानी से निकाल सकते हैं, जो कि 70 इंटू 75 करने से, मतलब स्ट्रोक वॉल्यूम इंटू हार्ट रेट करने से जो 5000 ml होता है उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, कार्डियक आउटपुट। तो नॉर्मल स्ट्रोक वॉल्यूम होगा 70 ml एंड कार्डियक आउटपुट होगा आपका 5000 ml, ठीक है। ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है। वेंट्रिकुलर सिस्टल कंप्लीट हो गया। अभी आते हैं हम लोग नेक्स्ट फेज वेंट्रिकुलर डायस्टोल में, ठीक है। वेंट्रिकुलर डायस्टोल, तो ये अभी वेंट्रिकल क्या बोला कि मैंने अपना काम, मेरे पास ब्लड आया, मैंने उसको फिर ऊपर भेज दिया, मेरा काम हो गया, अभी हम पूरा एकदम रिलैक्स करेंगे। तो रिलैक्स मतलब क्या है, रिलैक्सेशन मतलब हम लोग को पता है डायस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल होगा, ठीक है। तो अभी वेंट्रिकुलर डायस्टोल में क्या क्या फेज है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में यहाँ पे अच्छे से समझिएगा, यहाँ पे 5 फेज है। एक होता है आपका प्रोटोडायस्टोल, प्रोटोडायस्टोल फेज,
जिसमें अराउंड टाइम लगता है 0.04 सेकेंड। ठीक है, फिर आपका आएगा आइसोवॉल्यूमिक वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज, जिसमें अराउंड 0.08 सेकेंड टाइम लगता है। ठीक है, देन रैपिड फिलिंग फेज, इसमें आपका 0.11 सेकेंड लगता है। देन आएगा आपका स्लो फिलिंग, जिसमें अराउंड आपका 0.19 सेकेंड लगता है। देन आएगा आपका लास्ट फिलिंग फेज जिसमें आपका 0.11 सेकेंड टाइम लगता है। तो अभी ये जो वेंट्रिकुलर डायस्टोल का फेजेस है वो पहले आप अच्छे से समझ लीजिए, फिर इसको हम अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे। ठीक है, क्या क्या हुआ? फर्स्ट आपका आपका वेंट्रिकुलर डायस्टोल में प्रोटोडायस्टोल फेज, फिर आएगा आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज। जैसे आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज आया था, उसमें भी आपका रिलैक्सेशन, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन क्यों हुआ था? क्योंकि वो सिस्टोल था, सिस्टोल मतलब कॉन्ट्रैक्शन। यहाँ पे रिलैक्सेशन होगा क्योंकि ये आपका कौन सा फेज के अंदर चल रहा है? डायस्टोल फेज के अंदर चल रहा है। फिर आपका आएगा रैपिड फिलिंग फेज, फिर आएगा आपका स्लो फिलिंग फेज, जो आपका आएगा लास्ट फिलिंग फेज। ये जो टाइमिंग है ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, अगर याद रखिएगा तो अच्छी बात है। ठीक है, लेकिन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, अभी आपका जो ये प्रोटोडायस्टोल फेज है फर्स्ट वेंट्रिकुलर डायस्टोल का, ये क्या होता है? अभी क्या हुआ लास्ट हम लोग क्या देखे थे? इजेक्शन फेज। ठीक है, इजेक्शन फेज में क्या हुआ था? आपका वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी और आर्टरी में चला गया था। ठीक है, तो अभी ब्लड जाने के बाद यहाँ पे तो ब्लड खाली हो गया है कि नहीं वेंट्रिकल में? तो वेंट्रिकल में ब्लड खाली होने के कारण से आपका जो यहाँ का जो प्रेशर है थोड़ा कम हो गया, वेंट्रिकल का प्रेशर कंपेयर टू आपका पल्मोनरी आर्टरी और आयोटा, उसमें प्रेशर थोड़ा ज्यादा हो गया। तो ये ज्यादा प्रेशर होने के कारण से और वेंट्रिकल में कम प्रेशर होने के कारण से ये जो सेमील्यूनर वल्व है आपका, जो क्या क्या होता है, पल्मोनरी वल्व एंड जो आयोटिक वल्व है सेमी, जिसको सेमील्यूनर वल्व कहा जाता है, ये आपका क्लोज हो जाता है। ठीक है, तो क्लोज होने के कारण उसको एक साउंड प्रोड्यूस होता है, वो होता है आपका साउंड टू, जिसको बोलते हैं हम लोग डब। तो ये पहले हम लोग देखते हैं प्रोटोडायस्टल फेज में, ये जो फेज है इसी फेज को हम लोग क्या बोलेंगे? प्रोटोडायस्टल फेज। तो प्रोटोडायस्टल फेज में आपका क्या काम होता है? जो प्रेशर है आपका जो वेंट्रिकुलर प्रेशर डिक्रीज होता है, कम जाता है कंपेयर टू सेमील्यूनर valve, compared to pulmonary artery and aorta। तो आयोटा और पल्मोनरी आर्टरी के कंपेयर करने से वेंट्रिकुलर का जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाता है, उसके वजह से सेमील्यूनर valve जो है वो क्लोज हो जाता है। ठीक है, सेमील्यूनर valve क्लोज हो गया। सेमील्यूनर मतलब आपका जो ये valve हुआ पल्मोनरी valve एंड जो आयोटिक valve हुआ वो क्या हो गया? आपका क्लोज हो गया। तो क्लोज होने पर क्या S2 साउंड, सेकेंड साउंड प्रोड्यूस होता है। ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं डब। ठीक है, तो ये डब साउंड प्रोड्यूस होता है। तो फर्स्ट साउंड कब प्रोड्यूस हुआ था? आपका आइसो वॉल्यूमेट्रिक जो कॉन्ट्रैक्शन था उस फेज में, जब एवी वल्व क्लोज हुआ था तब साउंड वन लब प्रोड्यूस हुआ था। अभी आपका जो प्रोटोडायस्टोल फेज है इसमें आपका सेमीलुनर वल्व क्लोज हो रहा है, तो उसमें क्या हो रहा है? आपका डब साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आता है कि लब जो साउंड वन लब है और साउंड टू डब है वो कब कौन सा फेज में प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो ये अच्छे से आप मार्किंग कर लीजिए कहाँ पे। तो सेमीलुनर आप बोलिए एवी वल्व क्लोज होने पर साउंड आता है एस वन, जो साउंड वन बोलते हैं, जिसको लब बोलते हैं। और सेमीलुनर वल्व क्लोज होने पे आपका जो सेकेंड साउंड है वो डब प्रोड्यूस होता है। ठीक है, कंसेप्ट क्लियर एकदम? अभी इसके बाद प्रोटोडायस्टोल के बाद प्रोटोडायस्टोल फेज में आपका यही होता है, सेमीलुनर वल्व आपका कम होता है ड्यू टू द डिक्रीज प्रेशर ऑफ वेंट्रिकल कंपेयर टू पल्मोनरी आर्टरी एंड आयोटा। इसके बाद हम लोग आते हैं आइसोवॉल्यूमिक रिलैक्सेशन। ठीक है, आइसोवॉल्यूम आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, अभी आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज में क्या होता है देखते हैं। आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन मतलब क्या होगा?
ये तो प्रोटोडायस्टल फेस में आपका जो ये है क्या हुआ, जो सेमिलुनर वाल्व है ये तो क्लोज हो गया था और एवी वाल्व तो पहले से ही क्लोज था, ठीक है। फिर से जो आपका ये हो गया, जो वेंट्रिकल है वो फिर से आपका एक बार बंद चेंबर जैसा हो गया, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है, जो आपका वेंट्रिकल का प्रेशर है वो कम गया है, क्योंकि इसके अंदर तो ब्लड नहीं है, सब सारा ब्लड वो बाहर पल्मोनरी आर्टरी और आर्टर में भेज दिया है। तो अभी जो आपका वेंट्रिकल का प्रेशर कम गया है कंपेयर टू जो आर्टेरियम, ठीक है। एट्रियम से आपका वेंट्रिकल का प्रेशर घट गया है। तो इस टाइम पे आपका जो ये बंद टाइप का जो क्या बोलते हैं, बंद टाइप का जो सिचुएशन है, ये जो फेज है, इसको आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन बोलते हैं, ठीक है। इस टाइम पे जैसे वर्टिकल आपका कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, ऐसे इस टाइम पे ये क्या आएगा, फिर से आपका अपने पोजीशन में आएगा, फिर से खुलेगा, तो इसमें प्रेशर थोड़ा कम हो जाता है, ठीक है। इस फेज को हम लोग क्या बोलेंगे, आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। तो इसमें क्या होता है, आपका सेमी न्यूरल valve and AV valve both are closed, ठीक है। एंड वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है ये आपका डिक्रीज होता है, ठीक है। इसमें क्या, वेंट्रिकुलर सेमिनोनल वाल्व एंड एवी वाल्व दोनों बंद रहता है और वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है वो डिक्रीज होता है। ये भी आपका बंद चेंबर जैसा रहता है, लेकिन इसके अंदर ब्लड का वॉल्यूम कम है, इसलिए जो इसका है क्या होता है, वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है वो डिक्रीज होता है। तो अभी इसके बाद नेक्स्ट आएगा आपका रैपिड फिलिंग फेज, ठीक है। तो रैपिड फिलिंग फेज में क्या होगा, रैपिड फिलिंग फेज, रैपिड फिलिंग फेज। तो रैपिड फिलिंग फेज में क्या होता है आपका, इसके ये तो अभी बंद पूरा चेंबर हो गया, जैसे आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज जो था, इसमें पूरा वेंट्रिकल पूरा बंद चेंबर जैसा था, इसमें आपका प्रेशर घट गया। तो अभी इतना इसका प्रेशर इतना घट जाता है कि एट्रियम से भी कम हो जाता है इसका प्रेशर। उसके बाद क्या हो जाए, ये जो एवी वाल्व है फिर से ओपन हो जाता है, ठीक है। एवी वाल्व जो है फिर से क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। ओपन होने पर आपका जो आर्टी एट्रियम में जो ब्लड है वो रैपिडली क्या हो जाता है, रैपिडली कहाँ गिर जाता है, वेंट्रिकल में, ठीक है। तो आपका रैपिडली वो जो है फिल द वेंट्रिकल, ठीक है, क्या कर जाता है, रैपिडली जितना आपका ब्लड है पूरा जल्दी जल्दी वो वेंट्रिकल में आ जाता है। तो ये अराउंड आपका 70% ब्लड इसमें फिल होता है, रैपिड फिलिंग फेज में अराउंड 70% ब्लड एट्रियम से आपका वेंट्रिकल में आता है। फिर आता है हम लोग का नेक्स्ट स्टेप, स्लो फिलिंग, ठीक है। स्लो फिलिंग फेज, स्लो फिलिंग फेज में क्या होता है, रैपिड फिलिंग होने के बाद आपका जो एट्रियम का प्रेशर फिर से क्या होता है, वेंट्रिकल में ब्लड आ जाता है, वेंट्रिकल का प्रेशर फिर से थोड़ा बढ़ जाता है, तो एवी वाल्व फिर से आपका क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। उसके बाद धीरे धीरे आपका इनडायरेक्ट पैसिव वे से एट्रियम से आपका जो है वेंट्रिकल में ब्लड आते रहता है, ठीक है। पैसिव वे से, पैसिव वे से आपका जो है ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल में आता रहता है। इसको ये लगभग आपका 20% ब्लड आता है। 20% ब्लड आपका किससे आता है, स्लो फिलिंग से, धीरे धीरे। और इसका ड्यूरेशन बोले थे टाइम 0.1 है, ये प्रोलॉन्ग टाइम तक, प्रोलॉन्ग जो बहुत टाइम लगता है इसको, धीरे धीरे वो आता है, ठीक है। इसके बाद आएगा नेक्स्ट जो है लास्ट फिलिंग फेज, जो कि है ये फेज का एकदम लास्ट पार्ट, लास्ट फिलिंग फेज। लास्ट फिलिंग फेज, लास्ट फिलिंग फेज में क्या होता है, इस अभी आपको जान के हैरान होगा, पहले जो हम फेज पढ़े थे एट्रियल सिस्टोल, वही है ये आपका लास्ट फिलिंग फेज, उसको ही हम लोग लास्ट फिलिंग फेज बोलते हैं। फिर से आपका धीरे धीरे क्या हो जाएगा, वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ जाएगा, इसमें फिर एट्रियम में आपका प्रेशर क्रिएट होगा, फिर से आपका एवी वाल्व अचानक से ओपन हो जाएगा, ठीक है। एवी वाल्व ओपन हो गया और आपका ब्लड जो है एट्रियम से वेंट्रिकल में आ गया। लेकिन इसमें कितना परसेंट ब्लड आता है, ओनली 10% जो ब्लड होता है वो ट्रांसफर होता है। तो एट्रियल सिस्टोल में आपका क्या होता है, ओनली 10% ब्लड आपका
ट्रांसफर होता है, बाकी जो 90% ब्लड है वो आपका वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होता है। ठीक है, तो इसको ये जो लास्ट फिलिंग फेज है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एट्रियल सिस्टोल फेज। ठीक है, और वेंट्रिकुलर डायस्टोल में बाकी 90%, जैसे रैपिड फिलिंग में आपका 70% ब्लड ट्रांसफर हो गया, और आपका जो स्लो फिलिंग फेज है उसमें 20%, मतलब 70 प्लस 20 90% उधर से डायस्टोल में चला गया। और लास्ट फिलिंग फेज जो कि इसका इट इज ऑल्सो नोन एज एट्रियल सिस्टोल। ठीक है, ये एट्रियल सिस्टोल ही आपका लास्ट फिलिंग फेज है, इसमें अराउंड आपका 10% ब्लड आता है। तो इसके लिए कभी कभी कुछ आपका दिक्कत हो जाती है, जैसे कि हार्ट का एक प्रॉब्लम है एट्रियल फिब्रिलेशन हम लोग बोलते हैं। एट्रियल फिब्रिलेशन में क्या होता है, जो एट्रियल सिस्टोल है वो नहीं हो पाता है, उसके बाद भी पेशेंट सर्वाइव कर जाता है, क्योंकि इसमें सिर्फ आपका 10% ब्लड ट्रांसफर, बाकी तो आपका वेंट्रिकुलर डायस्टोल में 90% ब्लड जा ही रहा है, इसके लिए हार्ट वर्किंग मोड में रहता है। इसके लिए एट्रियल फिब्रिलेशन में पेशेंट आपका कभी कभी सर्वाइव कर जाता है, क्योंकि एट्रियल सिस्टोल नहीं होने से भी कोई दिक्कत नहीं होता, पेशेंट बाकी 90% जो ब्लड है उससे हार्ट कम अपना फंक्शनिंग कर लेता है। तो ये था हम लोग का पूरा कार्डियक साइकिल की एक बीट पे आपका क्या क्या हार्ट के अंदर फंक्शनिंग होता है, कितना टाइम लगता है। ठीक है, तो ये लेके कुछ भी अगर आपके मन में अगर डाउट हो या कि आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो वो कमेंट के बेस पे लाएंगे। कोई भी अच्छे से देखिए, आशा रखते हैं कि ये क्लास के बाद आपका जो ये कार्डियक साइकिल का लेके जो कंफ्यूजन मन में रहेगा वो एकदम दूर हो जाएगा। ठीक है, तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छा कॉन्सेप्ट लेके। आपका लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ये क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट ऑफ नर्सिंग हमेशा आपके साथ रहेगा। थैंक यू सो मच।